हेलो यूट्यूब फैमिली, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अनबॉक्सर भी। उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। और आज फिर आए हम एक नए प्रोडक्ट का रिव्यू करने। तो जल्दी से चलते हैं दोस्तों। मैं आपको बता दूँ, ये प्रोडक्ट मैंने फ्लिपकार्ट से मंगवाया था। ये बॉक्स जो है, तो ये जेब्रॉनिक्स जैब 2.0, जेब्रॉनिक्स जैब 2.0 और वॉरियर 2 मॉडल है, यानी कि जो वॉरियर 1 आया था उसका सेकंड वर्जन। तो जल्दी से इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग और देखते हैं। मैं आपको इसका जेन्युइन रिव्यू दूंगा, इसकी साउंड क्वालिटी और जो भी होगा। तो जल्दी से चलते हैं, करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। सो दोस्तों, आइए करते हैं प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग स्टार्ट और देखते हैं ये जो स्पीकर है कितने कॉम्पैक्ट है पीसी के लिए। और मैंने ये लैपटॉप पीसी के लिए ही स्पेसिमेन मंगवाए थे, तो जल्दी से इनकी करते हैं अनबॉक्सिंग और देखते हैं कि किस टाइप के स्पीकर निकलते हैं। तो जल्दी से करते हैं अनबॉक्स और मैं आपको बताता हूँ। ये थोड़ा पैकिंग में आते हैं। बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं, ये यहाँ पर हमारे स्पीकर जेब्रॉनिक्स के, तो ये निकल कर आए हैं। जेब्रॉनिक्स जैब 2.0 विद हेड। जेब्रॉनिक्स जैब वॉरियर 2 है दोस्तों। इससे पहले वॉरियर 1 जो कि अभी भी आता है, उसकी भी साउंड काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग थी, तो वो मैंने सुन रखा है। लेकिन कहते हैं उससे ज़्यादा अच्छी इसकी साउंड क्वालिटी है, थोड़ी इम्प्रूव्ड है। तो इसको जल्दी से अनबॉक्स करते हैं। और बाकी इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो ये वॉरियर 2 है, 10 वॉट के हैं, यानी कि कंप्लीट स्पीकर। 2 स्पीकर आते हैं इसके 5-5 वॉट के। और बाकी 3.5 mm का जैक है और ज़्यादा कुछ नहीं है, एक यूनिट। बाकी इसका वैसे तो प्राइस इन्होंने 1400 है, लेकिन 1400 रुपये इसका प्राइस आता है। लेकिन अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे आपको 700 और 750 में ये स्पीकर आसानी से मिल जाएंगे। तो बाकी मैं इसकी अब आपको साउंड क्वालिटी चेक करवाता हूँ। पीसी पर भी लगाकर इसे चेक करेंगे और ये फ़ोन से भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो जल्दी से चेक करते हैं दोनों ही तरीक़ों से ओपन करके। बाकी दोस्तों स्पीकर की बात करें तो ये पन्नी जैसी में आते हैं, तो इसे मैं निकाल लूँ दोस्तों। तो ये कुछ इस तरह से आते हैं, ये आप देख सकते हैं। जेब्रॉनिक्स जैब 2.0 ये स्पीकर है लुक वाइज। और ये स्पीकर बेहतरीन, देखिए इस पे जाने का मेरा जैसे इसमें RGB का ऑप्शन आता है, तो इसमें RGB इनबिल्ट है और प्रीमियम से है और साइज़ भी कॉम्पैक्ट साइज, ज़्यादा बड़े नहीं है। तो अभी इन्हें लगा कर देखते हैं, साउंड क्वालिटी इनकी अभी चेक करेंगे। बाकी ये एक जैक आता है, ये USB का, और ये 3.5 mm ऑडियो जैक। और यहाँ हाँ, ये जो दे रखा है इसमें है ये साउंड कम ज़्यादा करने का ऑप्शन। तो अभी इन्हें पीसी से कनेक्ट करके भी देख लेते हैं अपने लैपटॉप से, उसके बाद इन्हें मोबाइल से भी कनेक्ट करेंगे और देखते हैं साउंड क्वालिटी। तो चलिए दोस्तों चलते हैं। तो दोस्तों अभी मैंने ये कनेक्ट कर लिया अपने लैपटॉप के साथ। तो ये देख सकते हैं इनमें RGB लाइट, ये देखिए, जो कि ऑटो कंट्रोल है, से आप खुद सेट नहीं कर सकते। तो ये थोड़ी थोड़ी देर के बाद इसके कलर चेंज होते हैं, ये RGB लाइट। और रात को काफ़ी ज़्यादा कूल लगती है, ये देखिए। बाकी अभी चलते हैं इनकी साउंड टेस्ट करते हैं। तो मैंने एक NCS का म्यूज़िक ओपन कर रखा है, अभी मैं इसे प्ले करता हूँ और फिर धीरे धीरे इसका वॉल्यूम बढ़ाएंगे और देखते हैं कैसी साउंड क्वालिटी है। तो चलो। अभी अभी ये वॉल्यूम कम है, मैं वॉल्यूम बढ़ाता हूँ, फिर देखते हैं। Drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty making pounds. Mama see the quick cuffs on my cardiac, took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime and my money back. Everybody wanna know. Let's go.
ice cubes. Have a drink that'll put me in the right mood. 80 proof's gonna lower my IQ. तो दोस्तों ये थी इनकी कुछ साउंड क्वालिटी। तो काफ़ी ज़्यादा मतलब इस प्राइस में काफ़ी ज़्यादा सही है। तो अगर एक आप अच्छी साउंड क्वालिटी के स्पीकर चाहते हैं तो ये काफ़ी बजट के अकॉर्डिंग सही है। और बेस नॉर्मल है, मतलब ठीक है, अकॉर्डिंग टू प्राइस ठीक है। और बाकी जो जैब्रॉनिक्स वॉरियर 1 है उनसे तो काफ़ी ज़्यादा सही लगे मुझे। बाकी आप भी कमेंट बॉक्स में आप भी बताना आपको कैसी लगी इनकी साउंड क्वालिटी। तो ये कुछ है। और ये RGB आप देख सकते हैं, कलर चेंज कर रहे हैं, तो मुझे तो कूल लगे। बाकी एक बार इसे हम मोबाइल में भी टेस्ट कर लेते हैं। तो मोबाइल में भी आपको कुछ नहीं करना है, एक पावर बैंक चाहिए। तो ये है USB, जो पावर देने के लिए हमें एक पावर बैंक चाहिए और एक मोबाइल। तो ये मोबाइल मैंने ले लिया है, पावर बैंक है हमारे पास। तो ये ऑन है, इसे कर लेते हैं कनेक्ट। तो ये मैंने लगा दिया है, ये आप कलर देख सकते हैं RGB कितना कूल लग रहा है। तो बाकी दोस्तों अभी मोबाइल से मैं कोई सॉन्ग प्ले कर लेता हूँ। तो ये देखिए मैंने एक साउंड लगाया है, मैंने एक सॉन्ग प्ले कर लिया है। अभी इसकी साउंड थोड़ा थोड़ा बढ़ाते हैं। My fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a tech line. It's gonna get. बाकी दोस्तों मैंने एक ऑडियो प्ले किया है, ये देख सकते Let me हैं। know, I'ma buy another round. इंक्रीज Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty making tickles. Mama see the foot cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime and my money back. Everybody wanna know. If you're ready, let me know. Let's go. If you're ready, let me know. Let me know. If you're ready, let me know. Here we go. Let's go. तो दोस्तों हमने ये जैब्रॉनिक्स जैब 2.0 वॉरियर 2 दोनों ही चीज़ों में चेक कर लिया है। मोबाइल में भी हमने इसे टेस्ट किया और लैपटॉप में भी हमने टेस्ट किया। तो एज़ पर माय रिव्यू मुझे तो ये काफ़ी अच्छा लगा। इस बजट में बहुत ही अच्छा स्पीकर है। और वैसे तो इसका प्रिंट 1399 है, लेकिन ये आपको 650 या 700 के तकरीबन जैसे ऑफ में मिल जाता है। और उस प्राइस में काफ़ी जो है स्पीकर्स हैं, तो अगर आप PC के लिए लेना चाहते हैं तो और कम बजट में इनमें आपको RGB भी मिल जाएगा और साउंड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। बेस भी ठीक ही है, एज़ पर जो वॉरियर 1 आते थे उनसे तो काफ़ी अच्छा है साउंड क्वालिटी में। तो आप इसे ज़रूर ले सकते हैं। बाकी आपको अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल को और इसी तरह सपोर्ट करते रहें। जल्दी मिलेंगे दोस्तों नए प्रोडक्ट के साथ। बाकी आप इसे परचेज़ करना चाहते हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ जाके आप चेक ज़रूर करें आपको कैसा लगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे।